नमस्कार दोस्तों, मैं अनूप कुमार आपका अपने YouTube चैनल शिव शक्ति पावर में स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज मैं आपको लेके आया हूं बनारस के कामाख्या स्थित बाबा बटुक भैरवनाथ जी के मंदिर में। जी हाँ दोस्तों, आज जन्माष्टमी के ठीक एक दिन पहले यहाँ पे एक भव्य श्रृंगार का आयोजन किया गया है और उसी श्रृंगार में हम दर्शन करने जा रहे हैं। तो लगे हाथ हमने सोचा आप लोगों को भी दर्शन करा दें। तो चलिए देखते हैं। अभी हम ये कामाख्या रोड पे हैं और यहाँ से टर्न लेने वाले हैं। देखिए यहाँ पुलिस प्रशासन भी बैठा हुआ है, यहीं से टर्न करना है। देखिए श्रद्धालु का आना जाना लगा हुआ है। फिर भी कोविड की वजह से इस बार भीड़ कम ही है, अदरवाइज़ बहुत ज़्यादा भीड़ होती थी यहाँ पे। प्रशासन लगा हुआ है, टाइट है प्रशासन। बाइक यहीं पे लगाना है दोस्तों। आइए आगे चलते हैं, आगे से भी आपको दिखाते हैं। ये हमारे मित्र संदीप है। दोस्तों आज दिन रविवार है और यहाँ पे लाइन लगी हुई है। जैसा कि आप देख सकते हैं यहीं से लाइन लगी हुई है। बहुत लंबी लाइन लगी हुई है दोस्तों। ये प्रवेश द्वार है। बंदर लोग क्रैश हो गया है दोस्तों। द्वार है ऊपर का। इस तरीके से यहाँ फूलों से सजाया गया पूरी तरीके से। फाउंटेन है बेटा। कहाँ लग रही है लगा लगी है तो हम
हाथ मत लगाओ कहीं ये अपना हाथ नीचे रखो। तो जैसा कि दोस्तों आप देख पा रहे हैं, इस समय हम इस प्राकृतिक गुफा को पार करते हुए, जो एक तरीके से जल विहार झांकी बनाया गया है, उसका एक प्राकृतिक गुफा बनाया गया है हरियाली श्रृंगार के रूप में। और इस श्रृंगार को हम पार करते हुए, इस गलियारे को पार करते हुए हम बाबा बटुक मंदिर के परिसर में प्रवेश करने वाले हैं। दोस्तों ये सामने से हम आपको व्यू दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। पूरा भव्य श्रृंगार है बाबा का। ये ऊपर का छत का भी श्रृंगार देखिए आप। एक दाएं एक बाएं हो जाइए, एक दाएं एक बाएं। दोस्तों ये सामने से हम आपको व्यू दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। पूरा भव्य श्रृंगार है बाबा का। यहाँ मंदिर के अंदर भी बाबा का प्रसाद वितरण हो रहा है। जैसा कि अभी आपने देखा, बाहर भी प्रसाद वितरण हो रहा है, अंदर भी हो रहा है। और आप देख सकते हैं यहाँ पे टॉफ़ी भी चढ़ाया जाता है, क्योंकि यह बाबा बटुक भैरव बाल रूप में विराजमान है यहाँ, इसलिए यहाँ इनके बाबा को बिस्कुट टॉफ़ी बड़ा पसंद है, इसलिए बिस्कुट टॉफ़ी का भी लोग भोग लगाते हैं। देखिए ये टॉफ़ी है, ये टॉफ़ी भी बाबा का एक भोग ही है। तो दोस्तों अगर आप लोग समय नहीं है तो समय निकालिए और बाबा के दर्शन के लिए आइए। बड़ा ही
पुनीत कार्य है, पुनीत अवसर पर यह श्रृंगार हो रहा है। आप लोग तुरंत अपना समय निकाल करके, कीमती समय निकाल करके बाबा के दर्शन के लिए आइए। तो दोस्तों आप सभी का धन्यवाद। अगर आपने अभी तक वीडियो को देख रहे हैं तो धन्यवाद। और चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए। और यहाँ दर्शन करने के बाद आप मंदिर के पश्चिमी द्वार से बाहर निकलते हैं और इस रास्ते से बाहर निकल करके वापस अपने गंतव्य की ओर हम जाते हुए अब दोस्तों। और एक बार आपको आखिरी बार मैं आपको भीड़ दिखा देता हूँ किस तरीके से यहाँ एक लंबी लंबी लाइन लगी हुई है। लेकिन लंबी लंबी लाइन को देख के घबराइए नहीं, आप सभी आइए, दर्शन कीजिए, बाबा का आशीर्वाद लीजिए। धन्यवाद दोस्तों, फिर से मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर चैनल पे आप नए हैं तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।